Good morning, friends. Today we are discuss the revision of chapter first. So let us start. First chapter of fundamental of machine design is basic of stress and strain. The first topic is three-dimensional state of stress. So we all know that there are three basic axes. First one is the x-axis, second one is the y-axis, and third one is the z-axis. So as per the state of stress, if we consider a cube, then there are two forces acting on this cube. First one is the normal stresses, and second is the shear stress. Normal stresses is denoted by sigma xx, sigma yy, and sigma zz, and shear stress is denoted by sigma xy, sigma yz, sigma zx, and sigma yx, sigma zy, and sigma xz. So as per the state of stresses, the state of stresses at a point in three dimensional body is represented by a stress tensor. So sigma is equal to sigma xx, sigma yy, sigma zz. These are the principal stresses, or we are saying that it is a normal stresses, and sigma xy and sigma yx, both are equal to each other. Sigma xz and sigma zx, they are also similar to each other, and sigma yz and sigma zy is also similar to each other. So hence, there are six independent component of stresses in three-dimensional body. So the six components of stresses in 3D body is normal stresses, sigma xx, sigma yy, and sigma zz, and the shear stresses, sigma xy, sigma yz, and sigma zx, or say tau xy, tau yz, and tau zx. Clear? Okay. Then we are goes to the next topic, stresses and its type. We all know that the stresses is defined as force per unit area. It is also similar to the pressure, and the unit is same also, Newton per meter square. But when we understand the what do you mean by the stresses, so let us consider a rectangular body. When we are applying a force P on opposite side of the body, then we will observe that when we are applying a body, when we are applying a force on a body, then body themselves generates some force that can react to destroy this. Force. This internal force that can be induced in a body to resist the applied force is called stress. Okay. So sigma is denoted by sigma is denoted for the stress. P is the force or load acting on a body whose unit is Newton. Then A is the area of cross section. Okay. Then the type of stresses, there are three type of stresses. First one is the tensile stress, second one is the compressive stress, and third one is the bearing pressure. Okay, so let us start. Tensile stresses, we all know that when we are applying a force on opposite side of a body, then this is called tensile stress. So when a mechanical component is subjected to equal and opposite axis pull, okay, then the stress induced in the body, it is called tensile stress. So we are easily understand here A is a body, and when we are pulling by applying P force, then it is observed that the body induces themselves a force that this force is called tensile force. Okay. Then second one is the compressive force.
So in tensile we are sees the pull of a body. So in this compressive stress we are using push on the body. So when we apply when a mechanical component is subjected to two equal and opposite axial push or called axial compressive force, then the stress induced in it is called compressive stress. Okay. Then third topic is the bending stress. When a bending stress kya hai basically wo main aapko bata deta hu. This is called the neutral axis, from which there should be no stresses induced in our body. When agar is neutral axis ke upper part mein agar tensile force apply ho aur iske lower part mein agar compressive force, matlab dono force simultaneously apply hoga, then the body is called bending stress. Clear hai? So bending stress ka jo formula hai, sigma b is equal to m into y upon i. ओके तो यहाँ पे क्या है, सिग्मा इज द बेंडिंग स्ट्रेस एट अ डिस्टेंस y फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस, m इज द बेंडिंग मोमेंट एक्टिंग ऑन द सेक्शन ए, देन i इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, y इज द डिस्टेंस ऑफ द फाइबर फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस, y मैक्स इज द डिस्टेंस ऑफ द एक्सट्रीम फाइबर फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस, एंड z इज द सेक्शन मॉडुलस. ओके, इन्होंने एक मॉडल से एक एग्जांपल से इन्होंने समझाया है. लेट अस सी दिस, मतलब उन्होंने रेक्टेंगल का एक एग्जांपल लिया. रेक्टेंगल में डी जो है उसका डायमीटर है और बी जो है वो उसका विड्थ. सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज इक्वल टू क्या होगा, बी इंटू डी क्यूब बाय 12, एंड वाई मैक्स जो होगा डी बाय 2 होगा. तो सेक्शन मॉडुलस जेड क्या होता है, तो आई अपॉन वाई. तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा बी डी स्क्वायर बाय 6. और सर्कुलर क्रॉस सेक्शन के लिए क्या होगा, तो आई की वैल्यू होगी पाई डी रेज टू पावर 4/64, एंड वाई मैक्स इज इक्वल टू डी बाय 2, तो जेड इज इक्वल टू हो जाएगा पाई डी क्यूब बाय 32. ओके, इसी तरीके से हॉलो सर्कुलर के लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है, सेम है, केवल कैपिटल डी डायमीटर ऑफ इंटरनल और डायमीटर ऑफ एक्सटर्नल आ जाएगा. तो आई इज इक्वल टू हो गया पाई डी रेज टू पावर 4 माइनस d raised to power 4 upon 64, and d max is equal to pi ga pi d external divided by 2. So z is equal to a jayega pi d raised to power 4 minus pi d raised to power 4 upon 64 into d not by 2. So pi d not raised to power 4 minus pi d I raised to power 4 upon 32 d not. Okay, chali. अब डायरेक्ट स्ट्रेस के बारे में समझ लीजिए. डायरेक्ट स्ट्रेस में क्या होता है, व्हेन अ मैकेनिकल कंपोनेंट इज सब्जेक्टेड टू टू इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस एक्टिंग टेंजेंशियली अक्रॉस द रेजिस्टिंग सेक्शन, इट टेंड्स टू शेयर ऑफ अक्रॉस द सेक्शन. द स्ट्रेस इंड्यूस्ड इन सच सेक्शन इज कॉल्ड डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस. मतलब क्या हुआ कि अगर मेरा एक प्लेट है, एक प्लेट के ऊपर में मैंने दूसरा प्लेट लगाया और दोनों पे सेम फोर्स अप्लाई किए, तो ये फोर्स की वजह से इसमें एक शेयर स्ट्रेस इंड्यूस होता है. ये जो इसमें एक स्ट्रेस इंड्यूस होता है और इस स्ट्रेस का नाम होता है शेयर स्ट्रेस. ठीक है, चलिए उसके बाद आपका आता है टॉर्सनल शेयर स्ट्रेस. टॉर्सनल में क्या होता है, तो बेसिकली ये देखिए, इन्होंने ये एक सिलेंडर लिया है. सिलेंडर का ये सेंटर है. सेंटर में जब मैंने फोर्स अप्लाई किया तो ये फोर्स की वजह से एक एंगल डिफ्लेक्ट होता है. ठीक है, और ये डिफ्लेक्शन की वजह से, मतलब मैंने इसको घुमाया तो एक एंगल डिफ्लेक्ट होगा, जिससे हम लोग बोलेंगे टॉर्सनल शेयर स्ट्रेस. क्या होता है, व्हेन अ मैकेनिकल कंपोनेंट इज सब्जेक्टेड टू एक्शन ऑफ टू इक्वल एंड अपोजिट कपल, ओके, और टॉर्सन और टॉर्सनल मोमेंट acting in parallel plane, the component is said to be a torsion, and shear stress induced in it is known as torsional shear stress. ठीक है, क्या बोला मैंने, equal and opposite अगर couple किसी भी shaft पे act करेगा तो उसकी वजह से इसके अंदर जो मतलब इसके अंदर जो stress induced होगी उसको torsional shear stress बोलेंगे, और इसमें जो टॉर्सन प्रोड्यूस होगा
उसको हम लोग मतलब जो कंपोनेंट प्रोड्यूस होगा उसको हम लोग टॉर्शन बोलेंगे। ओके, टॉर्शन के लिए भी उसने फॉर्मूला देके रखा हुआ है, टी बाई जे इज इक्वल टू टाउ बाय आर इज इक्वल टू जी इंटू थीटा बाय एल। ओके, तो यहाँ पे जो जी है वो है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी फॉर द मटेरियल ऑफ कंपोनेंट, जो हमें ऑलरेडी जनरली पता होता है। ठीक है, चलिए इसके बाद स्टार्ट करते हैं बेयरिंग प्रेशर से। बेयरिंग प्रेशर में क्या होते हैं, तो सिंपल बेसिक थॉट है क्या कि अगर मैंने एक साफ यूज किया और साफ को मतलब पैक करने के लिए मैंने कुछ बेयरिंग लगाया और ये बेयरिंग की वजह से जो प्रोड्यूस होगा प्रेशर उसको हम लोग बेयरिंग प्रेशर बोलते हैं। ठीक है, बेयरिंग प्रेशर बोलेंगे और जनरली ये कंप्रेसिव होता है। चलिए देन आया है क्रशिंग प्रेशर। क्रशिंग प्रेशर क्या होता है, तो लोकलाइज्ड कंप्रेसिव स्ट्रेस एट द एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट बिटवीन टू कंपोनेंट्स हैविंग नो रिलेटिव मोशन बिटवीन देम इज नोन एज क्रशिंग प्रेशर और बेयरिंग प्रेशर। तो हमेशा याद रखिएगा कि क्रशिंग प्रेशर इज इक्वल टू क्या होगा, तो फोर्स अपॉन प्रोजेक्टेड एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट। ओके, देन कॉन्टेक्ट स्ट्रेस व्हेन द टू बॉडीज हैव कर्व्ड सरफेस, मतलब दो अगर एग्जाम्पल लो, दो स्फीयर्स हुए आर प्रेस्ड अगेंस्ट ईच अदर, द पॉइंट और लाइन कॉन्टेक्ट बिटवीन द टू बॉडीज चेंज टू एरिया कॉन्टेक्ट एज शोन इन फिगर, द स्ट्रेस डेवलप इन टू बॉडीज इन द कॉन्टेक्ट जोन इज नोन एज कॉन्टेक्ट स्ट्रेस और हर्ट्स कॉन्टेक्ट स्ट्रेस। याद रहेगा क्या कि अगर दो सर्कुलर बॉडीज है और अगर ये दोनों एक दूसरे से कॉन्टेक्ट करेगी तो इसकी वजह से जो स्ट्रेस प्रोड्यूस होगा उसको हम लोग बोलेंगे कॉन्टेक्ट स्ट्रेस। ठीक है, चलिए इसके बाद डिफरेंस बिटवीन कंप्रेसिव स्ट्रेस एंड क्रशिंग स्ट्रेस। मैंने आपको पहले भी बताया था कंप्रेसिव में क्या होगा कि हम लोग फोर्स जो है वो पुश करेंगे और क्रशिंग में क्या होगा, तो दो मतलब दो बॉडीज जो है वो एक दूसरे से कांटेक्ट में आएगी और एक दूसरे के ऊपर में स्ट्रेस प्रोड्यूस करेगी जिससे क्रशिंग स्ट्रेस बनेंगे। ठीक है, इसके एक दूसरा एग्जांपल है, इसके फिगर से बता दीजिएगा कि ये दोनों इनवर्स फोर्स अप्लाई करते हैं और क्रशिंग में क्या होगा, तो मैंने एक शाफ्ट और उसमें बेयरिंग जो लगाया उसका दिखाया। उसके बाद फॉर्मूला क्या होगा, सिग्मा इज इक्वल टू पी सी अपॉन ए, इसमें भी सेम फॉर्मूला होगा, सिग्मा इज इक्वल टू पी अपॉन ए और पी अपॉन चेंज इन लेंथ। ओके, एग्जाम्पल दिया हुआ है कनेक्टिंग रॉड लिंक ऑफ स्ट्रक्चर कॉलम्स और क्रशिंग स्ट्रेस का है पिन एंड आई थ्रेड ऑफ नट एंड बोल्ट की एंड सम एक्सेट्रा। ओके, डिफरेंस बिटवीन बेयरिंग प्रेशर एंड क्रशिंग प्रेशर, मैंने आपको पहले बताया था क्रशिंग में दोनों एक दूसरे को क्रश करेंगे और बेयरिंग प्रेशर में वो एक दूसरे के ऊपर में मूव करेंगे, तो उसको बोलते हैं, एक बार देख लेते हैं हम लोग। बेयरिंग प्रेशर, इफ देयर इज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन टू कंपोनेंट्स द लोकलाइज्ड स्ट्रेस एट द एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट इज कॉल्ड बेयरिंग प्रेशर, इफ देयर इज नो रिलेटिव मोशन बिटवीन द टू कंपोनेंट्स द लोकलाइज्ड स्ट्रेस एट द एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट इज कॉल्ड क्रशिंग स्ट्रेस। ओके, एग्जाम्पल है ब्रश एंड पिन थ्रेड ऑफ पावर स्क्रू नकल ज्वाइंट नकल पिन और क्रशिंग का एग्जाम्पल है रिवेट थ्रेड ऑफ नट एंड बोल्ट की एंड शाफ्ट। उसके बाद आया है टॉर्शनल शेयर स्ट्रेस एंड ट्रांसवर्स शेयर स्ट्रेस। मैंने आपको पहले बताया था कि इक्वल एंड अपोजिट कपल्स अगर फोर्स अप्लाई करेगा किसी शाफ्ट पे तो उसकी वजह से टॉर्शन प्रोड्यूस होगा और ये टॉर्शन की वजह से जो स्ट्रेस प्रोड्यूस हुआ उसको बोलते हैं टॉर्शन शेयर स्ट्रेस। और ट्रांसवर्स शेयर स्ट्रेस में क्या होगा, तो देखिए इस तरफ से मतलब एक फोर्स इस तरफ से लग रहा है और दूसरा फोर्स इस तरफ से लग रहा है। व्हेन अ बीम इज सब्जेक्टेड टू शेयर फोर्स द स्ट्रेस इंड्यूस्ड इन ट्रांसवर्स प्लेन इज कॉल्ड ट्रांसवर्स शेयर स्ट्रेस। ठीक है, इसमें क्या होता है सर्कुलर फॉर्मेशन में लगता है और ये जो है वो लॉन्गिट्यूडनल फॉर्म में लगता है। और टॉर्शन का फॉर्मूला था टी इंटू आर अपॉन जी और इसका था टी इज इक्वल टू एफ इंटू ए इंटू वाई अपॉन बी। क्लियर है,
देन स्ट्रेन, चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ, आपको बेसिक डेफिनेशन याद ही होगा, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। तीन टाइप्स के होते हैं, सबसे पहला होता है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, दूसरा होता है लैटरल स्ट्रेन और तीसरा होता है शियर स्ट्रेस। लॉन्गिट्यूडनल क्या है, तो अगर मैंने एक शाफ्ट लिया और इसको अपोजिट डायरेक्शन में खींचा तो जो लेंथ में चेंज आया वो, और जो मतलब चेंज इन लेंथ अपन ओरिजिनल लेंथ जो होगा वो उसका लॉन्गिट्यूडनल बताएगा, ठीक है। लेकिन अगर ये विड्थ के बारे में बात करेंगे तो चेंज इन विड्थ अपन ओरिजिनल विड्थ जो है वो उसके लैटरल स्ट्रेन के बारे में बताएगा, ठीक है। मतलब लंबाई के बारे में अगर बताएगा तो लॉन्गिट्यूडनल होगा, और अगर विड्थ के बारे में बताएगा तो लैटरल स्ट्रेन। उसके बाद शियर स्ट्रेस में सेम है कि पहले तो मैंने, अगर मैं इसका नाम दे देता हूँ ए और बी, और अगर इसको मैंने फिक्स रखा और उसके ऊपर वाले पार्ट को अगर मैंने मूव किया तो ये एक एंगल बनाता है, और ये एंगल जो होता है उसको बोलते हैं शियर स्ट्रेस, ठीक है। चलिए हुक्स लॉ आते हैं, तो हुक्स लॉ आपको याद ही होगा। हुक्स लॉ कहता है स्ट्रेस इज प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन, ठीक है, स्ट्रेस इज प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है क्या कि द स्ट्रेस इज प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन, इट इज कॉल्ड हुक्स लॉ। और इसके बाद बेसिकली इसका डेरिवेशन दिखाइएगा, सिग्मा इज प्रोपोर्शनल टू एप्सिलॉन, और सिग्मा मतलब सिग्मा इज इक्वल टू ई इनटू एप्सिलॉन, तो ई इज इक्वल टू हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन। सो ई इज द मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, सिग्मा इज, वी ऑल नो दैट सिग्मा इज द स्ट्रेस एंड एप्सिलॉन इज द स्ट्रेन। उसके बाद आता है स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम। स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम आपको याद ही होगा, हमने मतलब एक्चुअली हमने ए बी सी से लिया था, लेकिन इस बुक ने ओ पी ई वाई वन वाई टू देन यू एंड एफ से यूज किया, तो हमें याद होगा ओ से पी जो था, ओ से पी जो होगा वो आई थिंक प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट होगा, जिसमें स्ट्रेस और स्ट्रेन जो है वो दोनों कंटिन्यूसली मतलब प्रोपोर्शनली मूव करेंगे ऊपर की ओर। इलास्टिक लिमिट में क्या होगा, तो बॉडी जो है उस पर अगर जितना फोर्स अप्लाई करेंगे और वो फोर्स हटाने के बाद अगर बॉडी अपने आप को रीगेन कर लेती है तो उसको इलास्टिक लिमिट बोलते हैं। यील्ड पॉइंट क्या होता है, तो यील्ड पॉइंट में ये देखिए, अगर स्ट्रेस अप्लाई किए बियॉन्ड द पॉइंट ई, ओके, अगर बियॉन्ड द पॉइंट ई अप्लाई किए तो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन टेक प्लेस एंड मटेरियल स्टार्ट यील्डिंग, ठीक है। If it will not regain its original size and shape even after the removal of load. So beyond point E, the stress increases as the faster rate up to the point Y1. At point Y1, there is an appreciable increase in stress strain without increase in stress. Okay. उसके बाद जो है वो है yield strength. Yield strength is defined as the stress at which strain increases without increasing stress. याद रखिएगा, ये definition पूछा जाता है कि yield strength में जो है वो strain continuously बढ़ता रहेगा लेकिन हम कोई भी stress apply नहीं करेंगे तो। Then उसके बाद ultimate stress, इस stress में क्या होता है, तो beyond yield point the plastic deformation of material increases and stresses increases with strain till point U. At point U, the stress is at its maximum value and it is known as ultimate stress. Breaking length जो होता है वो उस point, मतलब ये जो है F point को बोला जा रहा है, मतलब इसके बाद जो है वो permanent deformation होने लग जाएगा और F point पे आने के बाद वो completely break हो जाएगा। उसके बाद पॉइजन रेशियो, तो पॉइजन रेशियो के लिए आपने, अगर आपको याद होगा तो वो है, इट इज डिफाइंड एज द लैटरल स्ट्रेन अपॉन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, ओके। उसके बाद वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन है, तो चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम, तो ये बेसिक फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, डेल्टा वी अपॉन वी, और बस इतना याद कर लेंगे ये चलेगा। उसके बाद आता है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी एंड मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज इक्वल टू स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन होता है, और मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी या शियर मॉडुलस जो होता है वो शियर स्ट्रेस अपॉन शियर स्ट्रेन, ठीक है।
बेसिकली इसको जो जी से डिनोट करते हैं, सेल स्ट्रेस को हम सबको पता है कि टाउ से डिनोट करते हैं, और सेल स्ट्रेन को हम लोग आई से डिनोट करते हैं। तो एक जनरल रिलेशन आता है कि मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी एंड मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी में रिलेशन क्या है। तो इट इज जो है वो है जी इज इक्वल टू ई अपॉन टू ब्रैकेट में एल प्लस बी। ओके, थर्मल स्ट्रेस और थर्मल स्ट्रेन इसमें जनरली आपको डिफाइन किया गया है कि अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर राइज करेंगे, मतलब इंक्रीज करेंगे, तो उसके डायमेंशंस भी इंक्रीज होंगे। ठीक है, तो थर्मल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, इफ द बॉडी इज प्रिवेंटेड फ्रॉम एक्सपांडिंग बाय यूजिंग द सपोर्ट और बाय अप्लाइंग द रेजिस्टेंस फोर्स एट द एंड एज शोन इन फिगर, द स्ट्रेस आर इंड्यूस्ड इन अ बॉडी, such stress is called thermal stress and corresponding strain are called thermal strain। ठीक है, तो इसके लिए जनरली एक वर्ड यूज करते हैं अल्फा, ये वर्ड याद कर लीजिएगा। तो इंक्रीज इन लेंथ ऑफ बार ड्यू टू राइज इन टेम्परेचर जो होगा, तो डेल्टा एल इज इक्वल टू अल्फा इंटू डेल्टा टी इंटू ओरिजिनल लेंथ। तो इफ बार इज सब्जेक्ट टोटली प्रिवेंटिंग फ्रॉम एक्सपांडिंग, अगर उसको एक्सपांसन ना करनी है, थर्मल स्ट्रेन क्या होगा, चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ, और चेंज इन लेंथ कितना है तो ये हमने ऊपर से निकाल के रखा है। तो अल्टीमेटली थर्मल स्ट्रेन क्या होगा, तो अल्फा इंटू डेल्टा टी। अच्छा, थर्मल स्ट्रेस क्या होगा, तो थर्मल स्ट्रेस के लिए हमने हुक्स लॉ का फॉर्मूला पढ़ा था, ई इज इक्वल टू सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन। तो एप्सिलॉन की वैल्यू अगर मैंने यहाँ से ले ली और ई हमें वेल नोन है, तो सिग्मा इज इक्वल टू क्या होगा, एप्सिलॉन इनटू ई। तो एप्सिलॉन की वैल्यू आई अल्फा इनटू डेल्टा टी इनटू मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। ओके, चलिए बल्क मॉडुलस का जनरली आपको फॉर्मूला याद करना है, जो है डायरेक्ट स्ट्रेस अपॉन वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन बी, और सिग्मा अपॉन चेंज इन वॉल्यूम अपॉन ओरिजिनल वॉल्यूम। उसके बाद रिलेशन पूछा जाता है जनरली, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, तो ये रिलेशन का डेरिवेशन वाला पार्ट थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। मेरे ख्याल से आपने ये फॉर्मूला पढ़ा था कि एप्सिलॉन इज इक्वल टू सिग्मा अपॉन ई माइनस वी इंटू सिग्मा अपॉन ई माइनस वी इंटू सिग्मा अपॉन ई। तो अगर मैंने इसमें से सिग्मा अपॉन ई को कॉमन कर दिया तो 1 माइनस 2 इंटू वी हो जाएगा, और चेंज मतलब वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन जो होता है वो होता है 3e और सिग्मा 3 टाइम्स ऑफ सिग्मा अपॉन ई और 1 माइनस 2e। मतलब एक्चुअली ये जो पूरा रिलेशन है वो रिलेशन यहाँ पे आके आपको एक ये रिलेशन जो है आपका यहाँ पे आके आपका दिखाया गया है, ये वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन जो होगा डेल्टा वी अपॉन वी और ई इंटू सिग्मा ब्रैकेट में 1 माइनस 2 इंटू वॉल्यूम। पॉइजन रेशियो जो है लैटरल स्ट्रेन अपॉन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी जो होगा ई इंटू 2 टाइम्स ऑफ 1 प्लस वी होगा। और उसके बाद लास्ट जो है बल्क मॉडुलस के इज इक्वल टू ई अपॉन 2 टाइम्स ऑफ 1 माइनस 2 वी। और ये इसका रिलेशन है कि E is equal to 9 kg upon g plus 3k। ठीक है, तो ये सारा कंप्लीट आपका चैप्टर फर्स्ट का रिवीजन हो गया। आप एक बार अच्छे से इसको देखिएगा, समझिएगा और अपने नोट्स पर तैयार करिएगा। थैंक यू।